नमस्कार। आज 3.5 फुट दीवार थी। सारे दिन काम होने के बाद में 6 फीट दीवार हो जाएगी आज। 5-7 दिन और लगेंगे इन दीवारों को पूरा होने में। उसके बाद फिर ऊपर शेड डाली जाएगी। पटक दियो ना तो ले आएगी। काम ही हुई थी आले बोला जी हैं आले बोला जी अंडी का आले बोला जी अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। एक बार ये मशरूम फार्म पूरी तरह तैयार हो जाए उसके बाद इसमें ऑयस्टर मशरूम की ट्रेनिंग मिलना शुरू हो जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।